सूतपुत्र महारथी कर्ण, रिटन बाय मदन मोहन तरुण, रेड बाय मदन मोहन तरुण। सूतपुत्र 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 इसी नाम से संबोधित रहा मैं सदा सर्वदा। किसी ने भी कभी नहीं कहा ससम्मान महारथी कर्ण मुझे। सूर्य सा भास्वर प्रचंड आलोकमयी रही मेरी काया, अग्नि सा दह्यमान अंतः वज्र कवच से मंडित रहा मेरा वक्ष जन्म से ही, जैसे स्वयं सृष्टा ने रचा था मुझे अछेद्य अभेद्य। स्वयं भवन भास्कर भी मुझे करते रहे संबोधित पुत्र के नाम से, नहीं कि अवहेलना कभी युगनायक कृष्ण ने भी मेरी। किंतु फिर भी सूतपुत्र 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 इसी नाम से संबोधित रहा मैं सदा सर्वदा। किसी ने भी कभी नहीं कहा ससम्मान महारथी कर्ण मुझे। स्वयं रहे महर्षि परशुराम मेरे आचार्य, मेरे धनुष की प्रत्यंचा की टंकार रही सबसे ऊंची अपने युग में। कभी भी खाली नहीं गया मेरा बाण अपने लक्ष्य से, किंतु फिर भी सूतपुत्र सूतपुत्र का अपमान भरा संबोधन चीखता रहा, चीरता रहा मेरा वक्ष प्रतिपल प्रतिक्षण सतत। मैं अर्जुन से भी भास्वर बली था, प्रचंड था, किंतु अर्जुन जैसा स्वतंत्र नहीं। सेवक बना रहा मैं एक अंधे साम्राज्य का, एक छली क्षुद्र को मित्र कहने को बाध्य रहा मैं जीवन भर। मेरे धनुष की प्रत्यंचा पर नहीं चढ़े कभी अर्जुन की तरह स्वतंत्र बाण, जिसके लिए धिक्कारती रही मेरी अंतरात्मा मुझे प्रतिपल। मैं वामन का वामन ही बना रहा, कभी भी 3 डग से नाप नहीं सका कोई लोक। महाकार होकर भी मैं बंद रहा दुरात्माओं के लोटे में। जब आज्ञा हुई उनकी प्रकट हो गया मैं धनुष बाण लेकर। दूसरों के अधर्म की काली छाया घेरे रही मुझे, अंधकार बिराता रहा सदा अपना मुंह। सूतपुत्र सूतपुत्र इसी उपेक्षा अपमान भरे संबोधन से जूझता रहा मैं जीवन भर। टूक टूक होकर बिखर गया मैं, रौंदता रहा मेरा स्वाभिमान। तुच्छ से तुच्छ प्राणी भी उपेक्षा भरी दृष्टि से, कथित अकथित वाणी से विद्ध होकर, अनदेखे बाणों से चीखता चीत्कारता हाहाकार करता रहा मेरा मानस। क्यों नहीं तोड़ पाया मैं अपने सारे बंधन, जबकि मैं समर्थ था ऐसा करने को। मात्र एक स्वीकृति के लिए कि मैं भी हूं, सेवक बना रहा मैं दुरात्माओं का और गिरा रहा अपनी ही दृष्टि से। महारथी महारथी यह सत्य भी मुंह चिढ़ाता रहा मुझे सूतपुत्र कह कहकर। माता कुंती का सूर्य पुत्र होकर भी नहीं खेल सका मैं उनकी गोद में। जन्म के साथ ही मुझे बहा दिया गया अज्ञात नियति की अनाम धारा में। तब से अब तक मैं बहता ही जा रहा हूँ, न जाने कहां किस ओर नियति का खिलौना बना। माता को कह नहीं सका कभी माता मैं, युधिष्ठिर भीम अर्जुन को, नकुल और सहदेव को कह नहीं सका कभी भ्राता मैं। सब कुछ जानते हुए भी मौन रहना बन गई मेरी नियति। दुरात्मा अंधत्व की दास्ता को बाध्य हुआ मैं। पांडव 6 होकर भी 5 रहे और मैं 6 होकर भी अकेला रहा, अपने भीतर का हाहाकार सहता हुआ। देखता रहा मैं शकुनी के जुए का छल भरा खेल। देखता रहा मैं भ्राता युधिष्ठिर को खोता हुआ सारा साम्राज्य, फिर भी नहीं गूंजी मेरी प्रत्यंचा की अमोघ टंकार। देखता रहा मैं अनजान बना द्रौपदी का दुसह अपमान दुरात्माओं की सभा में। मन करता रहा विद्रोह बार बार, फिर भी मैं नहीं कर सका अपनी दास्ता से विद्रोह। मैं खड़ा रहा सबके सम्मुख सदा नाटकीय मुद्रा में, किंतु मैं उठ नहीं पाया कभी अपनी ही दृष्टि में। कोई मेरे भीतर नहीं आया कभी, मेरे हाहाकार करते अनादृत हृदय की पीठ पर रखने अपनी स्नेह भरी हथेली। मैं सदा अकेला ही अपने ही हाहाकारों से घिरा रहा, लांछित अपमानित।
मैं स्वयं भी स्वयं को नहीं कह सका कभी गहरी निष्ठा से महारथी। यह विशेषण मोह विराता रहा मुझे भीतर ही भीतर। सब कुछ होते हुए भी कितना असहाय, कितना अपमानित रहा मैं जीवन भर। सूत पुत्र, सूत पुत्र, सूत पुत्र, इसी नाम से संबोधित रहा मैं सदा सर्वदा। किसी ने कभी नहीं कहा ससम्मान महारथी कर्ण मुझे। इतना छला गया हूं अपने आप से और दूसरों से कि हवा का एक स्पर्श भी भीतर का भूचाल बन जाता है। फूटने लगते हैं भीतर हजारों सुप्त ज्वालामुखी, गरजने लगते हैं जाग कर हजारों सिंह, करवटें लेने लगते हैं ज्वारिल महासागर। छा जाता है भीतर घनांधकार, घिरकर गरजने लगते हैं महाकाल महाकाल प्रलयकालीन बादल। बिजली चमकने लगती है टूट छूट कर आकाश से पृथ्वी तक। टूटने लगते हैं पर्वत शिखर और ठठा ठठा कर होने लगती है बारिश, कभी तीखे बाणों की, कभी उनसे भी कठोर बीनते शब्दों की। फटने लगती है पृथ्वी और इन सब के साथ लोगों के बीच खड़ा रहता है यह सूत पुत्र कर्ण। और सबको लगता है भीतर बाहर सब कुछ ठीक है। कर्ण न तो जीता है न तो मरता है, कर्ण न तो तन है न तो मन है, कर्ण तो केवल और केवल है एक सूत पुत्र, सूत पुत्र, सूत पुत्र।